وصلي وسلم على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وأتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين صدق الله العظيم وبلغنا رسول الله الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله عزت و احترام کے لائق نمازی بھائیو دوستو بزرگو اللہ رب العزت کا لا تعداد مرتبہ شکر ہے جس کی توفیق سے درس قرآن کی ان بابرکت گھڑیوں میں ہم سب حاضر ہیں دعا ہے کہ خالق کائنات یہ برکت والی گھڑیاں ہم سب کے لیے نجات اور بخشش کا ذریعہ فرمائے اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے آج دوسرے پارے کا یہ آخری درس ہوگا اور ہم سب کے لیے یہ بڑے اعزاز کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے الحمد سے لے کر دوسرے سپارے کے آخر تک ترتیب وار ہمیں اپنی نارائن کتاب سے تعلیم لینے کی سعادت عطا فرمائی اور انشاءاللہ کل سے تیسرے سپارے سے جو ہے درس قرآن کا آغاز ہوگا اللہ ہم سب کی اس لائق کتاب کے ساتھ محبت کو مرد دم تک قائم رکھے اور اللہ اس کی برکتوں سے ہم سب کو مالامال فرمائے گزشتہ آیات مبارکہ کے درس سے آپ حضرت طالوت علیہ السلام کے حوالے سے ذکر سماعت کر رہے تھے کہ حضرت شمعون نامی جو نبی تھے بنی اسرائیل کے انہوں نے بنی اسرائیل کے کہنے پر ایک بادشاہ مانگا اللہ نے طالوت علیہ السلام کو بادشاہ بنایا اس کے تحت آپ نے یہ بات سماعت فرمائی کہ جب طالوت علیہ السلام نے اپنی قوم کو جہاد کے لیے بلایا تو آپ نے ان کے ساتھ ایک پابندی لگائی اور آپ نے فرمایا کہ جب تم میرے ساتھ اس میدان میں نکلو گے راستے میں تمہیں پانی سے آزمایا جائے گا بڑی دلچسپ بات ہے اور اس میں ہمارے لیے بہت بڑا سبق بھی ہے طالوت علیہ السلام نے کہا کہ تمہیں پانی سے آزمایا جائے گا کہ راستے میں نہر آئے گی تم میں سے جو شخص پانی پی لے گا وہ ہمارے راستے پہ نہیں ہوگا اور جو نہیں پیے گا وہ ہمارے راستے پہ ہوگا طالوت علیہ السلام کے ساتھ جو لوگ بنی اسرائیل کے گئے ان کے بارے میں دو روایات ہیں ایک روایت ہے کہ 80,313 لوگ تھے اور دوسری روایت ہے کہ 1,03,313 لوگ تھے جب حضرت طالوت علیہ السلام اس پانی والی جگہ پہ پہنچتے ہیں تو ان میں سے اکثر لوگ وہ ہوتے ہیں کہ جو پانی پی لیتے ہیں اور تھوڑے ہوتے ہیں کہ جو پانی نہیں پیتے اور طالوت علیہ السلام کے ساتھ میدان جہاد میں جاتے ہیں جن لوگوں نے پانی پی لیا انہوں نے اللہ کی اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کی اور بعد میں اس نافرمانی کی سزا یہ ملی کہ وہ جتنا بھی پانی پیتے رہتے ان کی پیاس نہیں بجھتی تھی اب یہاں پر ہمارے لیے بڑی قابل غور بات ہے ایک پانی پینے یا نہ پینے پر اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ اتنی سختی فرما رہا ہے کہ ان کو فوراً سزا دے دیتا ہے اور ادھر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی فرضوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں واجبوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں حضور کی سنتوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں حتیٰ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرما دیا
कि कुल उम्मती यदखुलून फिल जन्नति अबद अबा, मेरी सारी उम्मत जन्नत में जाएगी लेकिन जो इनकारी होगा वो नहीं जाएगा। सहाबा ने पूछा, मन अता या रसूल अल्लाह, कौन इनकार करेगा? हजूर ने फरमाया, मन अतानी व दखल जन्नत व मन असानी फकत अबा, जो मेरे हुक्म की पैरवी करेगा वो जन्नत में जाएगा और जो मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी करेगा वो गोया ऐसे होगा कि जैसे इनकार करने वाला है। जैसे वहां सिर्फ पानी के ना पीने की खिलाफ वर्जी होती है और अल्लाह उनको फौरन सजा दे देता है, और यहां पे सुन्नत तो बात की बात है, हमारे फर्ज और वाजिब भी जो है वो बड़ी काबिले तश्वीश सूरत हाल में है, तो वहां हम लोगों ने फर्जों को छोड़ के, वाजिबों को छोड़ के, अल्लाह रसूल के हुक्मों को छोड़ के, हमने जो है जन्नत के टिकट जो है अपनी जेबों में डाले हुए, ठीक है, जिस मर्जी मतलब ने स्टेज पे चले जाए, जिस मर्जी महफिल में चले जाए, नाम सटा पाम पे जन्नत के टिकट जो है मार दिए जाते हैं, सिर्फ सुभान अल्लाह कहने पे जन्नत दी जाती है, हाथ खड़े करने पे जन्नत दे दी जाती है। तो इसलिए ये थोड़ा काम दिखाओ है मामला कि वहां सिर्फ पानी के मामले पे अल्लाह ताला जो है उनको माफी नहीं देता, और हम फर्ज छोड़ दें, वाजिब छोड़ दें, हलाल हराम की तमीज छोड़ दें और अपने आप को जन्नती बना के घर में बैठ जाए, हमारे लिए नबिया है काम की बहुत बात है। फिर पता चला कि नबियों की इताअत कितनी जरूरी है। अब जिन लोगों ने पानी पी लिया, अल्लाह ने उनको प्यास की बीमारी में मुब्तला कर दी, और फिर जो लोग तालूत अलैहिस्सलाम के साथ आगे गए वो आगे जाने वाले जालूत बादशाह को देख के डर गए, और उन्होंने वहां पे हाथ खड़े कर दिए कि हमारा इससे मुकाबला नहीं बनता, हम नहीं लड़ेंगे। अलगरस ये तारीख है कि तालूत अलैहिस्सलाम के साथ लड़ने वाले 313 बच्चे थे और अल्लाह ताला ने उनको जालूत के लश्कर पे कामयाबी अता फरमाई थी, और वो जो 313 का अदद तालूत के दौर में कामयाबी के जो है पंजे गाड़ रहा था, वही 313 की रिवायत जो है फिर मैदान बदर में हजूर के गुलामों ने दोहराई थी, और वहां पर भी 313 कामयाब। और फिर उसी बात का जिक्र करते हुए अल्लाह ने फरमाया, लम्मा बारसूल जालूत व जनूद, जब वो तालूत का लश्कर जालूत के सामने हुआ, जाहिर हुआ, कान कहने लगे, रब्बा नफ़री अलैना सबरन, या अल्लाह हमारे दिलों में सबर डाल दे, वसब्बित अक़दामना, और हमें साबित कदम कर दे, वंसुरना अल-क़ौमिल काफ़िरीन, और हमें काफिरों पे कामयाबी अता फरमा। फरमाया, फ़हासमूहुम बिइज़्निल्लाह, अल्लाह ताला ने फिर अपने इज़्ज़त और इजाज़त से उन 313 लोगों को हजारों के लश्कर पे कामयाबी अता फरमाई। और अल्लाह ने कामयाबी कैसे अता फरमाई? अल्लाह ताला ने तालूत को जो है एक लिबास अता फरमाया, और तालूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया कि तुम ये लिबास लोगों को पहनाना शुरू करो, जिसको ये लिबास मुकम्मल फिट आ जाएगा उसके हाथों से जो है मैं इस मैदान में कामयाबी अता फरमाऊंगा। तो हजरत तालूत ने जो है वो लश्कर के लोगों को जो है लिबास पहनाना शुरू किया, तो वो लिबास हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को भूला आया, ठीक है। फिर दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जो है वो जालूत जो जालिम बादशाह था, ये अल्लाह का तरीका है, आगे कुरान मजीद में अल्लाह खुद भी बयान करता है कि दाऊद अलैहिस्सलाम के जरिए अल्लाह ने उस जालिम बादशाह का खात्मा फरमाया, और दाऊद अलैहिस्सलाम जब कामयाब हुए तो फिर अल्लाह ताला ने जो है दाऊद अलैहिस्सलाम को वक्त का नबी भी बना दिया इनाम के तौर पर, और फिर फरमाया, कातल दाऊद को जालूत, हजरत दाऊद ने जालूत को कत्ल किया, वह अताहुल्लाहुल मुल्क, अल्लाह ने बादशाही अता फरमाई, वह हिकमा, और अल्लाह ने उनको दनाई अता फरमाई, वह अल्लाह महुमे मशा, और अल्लाह ने जितना चाहा जिस चीज का चाहा उनको इल्म अता फरमा दिया। अब यहां पर भी ये मियार बयान किया जा रहा है बादशाह का मियार, कि बादशाह का मियार क्या होना चाहिए, उसमें हिकमत होनी चाहिए, वह अल्लाह, और उसको इल्म होना चाहिए। ये हमारी डिस्कस पहले भी होगी कि कुरान मजीद ने बादशाह का मियार ये मुकर्रर फरमाया है कि तुम में से वो बादशाह बने
जो इल्म के एतबार से बढ़कर, और जिस बंदे को इल्म के एतबार से है वो तकबीर ना हो तो वो बादशाह कुरानी दस्तूर के मुताबिक हो ही नहीं सकता। और फिर यहाँ आज के दर्स में अल्लाह ने इल्म के साथ हिकमत का इजाफा फरमाया कि उसमें हिकमत होनी चाहिए। हिकमत का क्या मतलब होता है? दलाई। और दलाई किसको कहते हैं? कि बादशाह ऐसा होना चाहिए जो रियासत के मिजाज को समझे, ऐसा होना चाहिए जो लोगों को वक्त पर जो है उनकी जरूरत पूरी करे, उनको मौके के मुताबिक जो है देने वाला बने, और फिर लोगों का मिजाज शनास भी हो कि लोग चाहते क्या है और मैंने इनको देना क्या है। अब हमारे यहाँ ये सिस्टम इसलिए भी संभाला जा रहा कि नीचे बीमारी गुर्दों की लगी होती है और ऊपर इलाज दिल का हो रहा होता है, ठीक है, लगी खांसी होती है और इलाज किसी और बीमारी का हो रहा होता है। अल्लाह ताला ने जो है बादशाह के लिए फरमाया कि उनको हिकमत भी दी, इल्म भी दिया, और फिर फरमाया लौला दफ़ुल्लाहि नासबातहुम मिन बाद नफसतिल अर्ध, अगर अल्लाह ताला बाज नेक लोगों के वजह से शरीर लोगों के शर को ना रोकता तो सारी जमीन में फसाद पैदा होता। ये अल्लाह का कहना है कि जब भी जमीन पर शर जोर पकड़ता है अल्लाह ताला फिर नेक लोगों के जरिए उस शर को खत्म करता है, ठीक है। नेकी और बदी, शर और खैर, अच्छाई और बुराई, ये शुरू से चलते आ रहे हैं, हर दौर में इनका मुकाबला रहा, और जब जुर्म बढ़ता है अल्लाह उसके मुकाबले में जो है मुतबादिल किसी बंदे के सर पे ताज रख देता है। फिरौन का जुर्म बढ़ा, अल्लाह ताला ने जो है मूसा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमा दिया। नमरूद का जुर्म बढ़ा, अल्लाह ताला ने जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमा दिया। फिर जनाब उम्मत गुमराह होती है, अल्लाह ताला उनमें नबी जो है वो फरमा देता है। और अब कयामत का क्या होगा? अगर गुमराही फैलेगी, अगर शर फैलेगा, अगर बुराई फैलेगी, अल्लाह ताला को नमाज के जरिए और नेक लोगों के जरिए उस शर को खत्म करवा दे। और याद रखना हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, नेक लोग कितना अजीम सरमाया होते हैं। ये मैं बात इसलिए वजाहत से जरा करना चाह रहा हूं कि हमारे यहाँ बदबख्ती का आलम यह है कि बजाय नेक बनने के, अच्छा बनने के, यहाँ पे नेकों का मजाक उड़ाया जाता है, उलमा का मजाक उड़ाया जाता है, कि जिनका मजाक उड़ाना अल्लाह की नाराजगी को दावत देने वाली बात है, ठीक है। किसी को नमाज की दावत दे ले, ओए अभी तो पांच नमाज पढ़ते हैं, उन्हें पांच पढ़ के नहीं करते, ठीक है, और नहीं कोई नहीं है ताटा खा के सब रहे थे वैसे जितने लगे हैं उतने जी वगैरह वगैरह, ठीक। और नेक बंदे की फजीलत क्या है? फरमाते हैं त्रिमिज़ी की हदीस है, हुज़ूर फरमाते हैं अगर अल्लाह ताला किसी को नेक पड़ोसी अता फरमाते, अल्लाह उस नेक बंदे की वजह से उसके इर्द गिर्द के 100 बंदे को अल्लाह ताला अपनी मुसीबतों से महफूज़ फरमा दे, एक नेक बंदे की वजह। और जहां पे भी कोई आलिम हो, जहां पे कोई अल्लाह का वली हो, अल्लाह का और कोई बरगुजीदा बंदा हो, एक आम नेक बंदे के जरिए अल्लाह 100 से मुसीबतें डाल देता है, अल्लाह जो है अपने प्यारे और बरगुजीदा बंदों की बरकतों से जो है कितने लोगों को नवाजता होता है। त्रिमिज़ी शरीफ की हदीस मुबारक है, हुज़ूर फरमाते हैं कि शाम के मुल्क में कयामत तक 40 सरदार रहे, शाम में 40 सरदार रहे, और जब भी कोई फौत होगा अल्लाह उसकी जगह दूसरे को जो है ये मुकाम अता फरमा देगा, और यही 40 लोग फिर कुर्बे के आमद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ पर बैठ करेंगे। और हुजूर ने फरमाया वो जो 40 अबदान है, ये अबदान ना एक विलायत का दर्जा है, स्टेप है। हुजूर फरमाते हैं कि वो जो 40 अबदान है उनकी वजह से अल्लाह ताला तुम्हें बारिश अता फरमाता है, उनकी वजह से अल्लाह ताला तुम पर करम और खैर फरमाता है, उनकी वजह से अल्लाह ताला जो है तुम्हारे साथ मेहरबानी करता है। इसी तरह तीसरी हदीस से मुबारक आपके गोश गुजार कर हुजूर फरमाते हैं अल्लाह ताला जब किसी कौम पर अजाब नाजिल करने का इरादा करता है तो जो लोग अल्लाह के घरों में नमाज पढ़ने के लिए जा रहे होते हैं अल्लाह उन नमाजियों की बरकत से उस कौम से अजाब को उठा लेता है। तो नेक लोगों की ये बरकतें हमें माननी चाहिए, तस्लीम करनी चाहिए। और यहां पर अल्लाह क्या फरमा रहा है कि अल्लाह ताला अगर खैर के जरिए,
शर को खत्म ना करता, सारी जमीन में फसाद बप्पा होता, ये दाऊद अलैहि सलाम ना आते, जालूत कत्ल ना होता, और फिर वो लोग आपस में लड़ते तो ये फसाद दुनिया में फैलता। तो इसलिए हमारे माशरे में जब भी कभी कहीं पे शर जो है वो फैले, कहीं पे जो है शर मुंह खोले, कहीं पे फितना मुंह खोले, तो ये माशरे के नेक साले तना लोगों की जिम्मेदारी होती है कि उस शर को खैर के जरिए रोके। हमारे यहाँ एक और भी अलमिया ये है, फितने झगड़े फसादात घरों में हो जाते हैं, महलों में हो जाते हैं, हमारे यहाँ ये बदकिस्मत है उसको बुझाने वाले कम होते हैं, भड़काने वाले ज्यादा इकट्ठे हो जाते हैं, बुझाने वाले कम होते हैं, तमाशा लगाने वाले ज्यादा हो जाते हैं। तो ऐसा किरदार नहीं करना चाहिए फितना बाजी का, तो ये तारीख है इन चीजों की, होते रहते हैं, लेकिन खैर के पहलू के साथ, अच्छाई के पहलू के साथ उस शर को दूर किया जाए। और शर हमेशा खैर से दूर होता है, शर शर से खत्म नहीं होता। अगर आग का इलाज कोई आग से करेगा तो ये बेवकूफी होगी, और हमारे जब भी अल्लाह ना करे कोई फितना खड़ा होता है, आगे जो इलाज करने वाले होते हैं वो जो है उस शर से भी बढ़कर अपने आप को शो करवाते हैं कि आप मार के रखा, हाथ उठा के रखा, मेरे घर से तू लंग के रखा, मेरी गली जा के रखा, यानी फिर जो है मामला को जो है शर की तरफ ले जाने वाले मामला होते हैं। तो ये अल्लाह की सुन्नत के खिलाफ, अल्लाह की सुन्नत ये है कि जब शर जब जुल्म अल्लाह ताला फिर खैर के जरिए जो है उसको दूर फरमाता है। ठीक है, मियां साहब का इरादा फरमाते हैं कि बेक सजन भी बेपरवाही, बेक सजन भी बेपरवाही, जिथे किसे भी पेश ना जावे, उन्हें ताजा वाले दर दर रोले, अते मंगते हैं तख्त बैठा, मंगते हैं तख्त बैठा। वो जब शर को खत्म करने पे आता है, जुल्म को खत्म करने पे आता है, तो फिर जो है वो फकीरों को वो मकाम अता करता है कि शर भी खत्म हो जाता है और फिर माशरा अमन और सुकून का इरादा कर जाता है। फरमाया वलाकिन अल्लाह हु फदलिन अलआलमीन, अल्लाह चूंकि जहानों पे फजल करने वाला है, रब नहीं चाहता कि उसकी मखलूक जो है हर वक्त फितनों में पड़ी रहे, रब नहीं चाहता कि उसकी मखलूक हर वक्त शर का सामना करती रहे, रब नहीं चाहता कि उसकी मखलूक जो है हर वक्त जुल्म और ज्यादती का शिकार होती रहे। अल्लाह को अपनी मखलूक को बड़ी पसंद, बड़ी ही पसंद। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अल्लाह माँ के प्यार से भी 70 गुना ज्यादा अपने बंदों से प्यार करता है, 70 गुना। हम अपने रब को रब मानकर सोते हैं, अपने रब की शान रहमत रहीमियत और करीमियत को हासिल करने का वो वसीला जरिया तो बनाएंगे, अल्लाह को आज भी अता करने को तैयार है। अल्लाह ने बाद में फरमाया था कि रब की तो अता करने की जो एक तरीका है, फितरत है, वो ये है कि हम तो माए के बकरम है, कोई साए भी नहीं, राह दिखलाए किसे, कोई राह हमें मंजिल नहीं, वो रब के रास्ते पे चलने वाला तो रब, और हम तो आज भी अपनी अताएं सलाते अता करने को तैयार है। और फरमाया दिल का आयतुल्लाह, ये अल्लाह की आयतें हैं, नतबुहा अलैक बिलहक, ऐ हबीब ये हम हक के साथ आप पर तिलावत करते हैं, इन्ना अलानी अल मुसलिम, मैं रब का वही देता हूँ कि आप रसूलों में से। अब यहाँ पर हमारे हजूर के साथ अल्लाह का अंदाज मोहब्बत देखें, अंदाज शफकत देखें। ये बात इसलिए फरमाई गई कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब रसूलों ने का ऐलान किया, हजूर ने जब नबूवत के ताज के पहनाने का ऐलान किया, तो कई वो थे कि जिन्होंने सब कुछ देखकर भी आपको मानने से इनकार कर दिया, तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंजीदा हुए कि इनके सामने मैंने मोजज़े दिखा दिए, इनके सामने ऐलान कर दिया, ये फिर भी मानने को तैयार नहीं थे। तो आकर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे हबीब, ये अंबिया की तारीख चली आ रही है कि जब भी अंबिया तो फिर किसी के गवाही देने या मानने या ना मानने से क्या फर्क पड़ता है। तो यहाँ पर फिर आकर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी गई, तो दूसरे पारे के आज के इस आखिरी दर्स से जो बतौर खुलासा हमें बात मिली वो ये है कि एक तो अपने आप को अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम की तामील में
और अंदर में जो है अपने आप को लाना चाहिए, मास बातें करने से, दावे करने से जो है और जज्बात दिखाने से काम नहीं बनेगा। वो गालिब ने कहा था ना कि बेअमल हो दिल तो जज्बात से क्या होता है, धरती हो अगर बंजर तो बरसात से क्या होता है। अमल लाजिम है, अमल लाजिम है तकबीर तमन्ना के लिए, वरना रंगीन ख्यालात से क्या होता है। हम जरा वो रंगीन ख्यालात की दुनिया से निकले, अपने आप को प्रैक्टिकली अमली जिंदगी में लाए, अल्लाह उसके रसूल के अहकाम पर अमल करने के लिए अपने आप को तैयार करें। जब अल्लाह रसूल के आकाम पर अमल होता है, अल्लाह 313 को वो कुव्वत अता फरमा देता है जो हजारों को नहीं होती। और तीसरी बात कि जब भी सोसाइटी में रहते हुए, माशरे में रहते हुए किसी शर का सामना हो तो उस शर का मुकाबला कभी शर से न करें, बल्कि अल्लाह का तरीका है कि शर का मुकाबला खैर से किया जाए। और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत और रिसालत की गवाही चूंकि रब खुद दे रहा है, हमें जो है उस गवाही पे यकीन और ईमान कामिल होना चाहिए। और मरते दम तक सरकार सल्लल्लाहु की निस्बत रिसालत, आपकी निस्बत नबुव्वत और तालुक की रिसालत की बरकतें हासिल करते रहने के लिए अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावा